हेलो बच्चों, वेलकम टू बाजार मैथ्स क्लासेस। आज हम पार्ट वन के चैप्टर वन का फर्स्ट एक्सरसाइज स्टार्ट करने वाले हैं। सीधी एक्सरसाइज 1.1। सीधी क्वेश्चन नंबर वन, स्टेट विच ऑफ द फॉलोइंग आर स्टेटमेंट। जो नीचे दिए हुए सेंटेंस है उसमें से कौन से सेंटेंस स्टेटमेंट है और कौन से सेंटेंस स्टेटमेंट नहीं है, ये हमको आइडेंटिफाई करना है। जस्टिफाई दैट मींस गिव द रीजन। इन केस ऑफ स्टेटमेंट, अगर स्टेटमेंट है तो स्टेट इट्स ट्रूथ वैल्यू, इसकी ट्रूथ वैल्यू आपको बताना है कि जो स्टेटमेंट है वो ट्रू है या फॉल्स है। दैट मींस उसकी जो ट्रूथ वैल्यू है कैपिटल टी है या कैपिटल एम है। देन सी दिस एग्जांपल्स, टोटल 15 एग्जांपल्स है, उसमें से मैंने कुछ लिए हैं, बाकी के आपको करने हैं। डिफिकल्ट लिए मैंने, सिंपल सिंपल जो बचे हुए हैं आप कर सकते हैं। सी दी फर्स्ट, 5 + 4 इज इक्वल टू 13। अगर इसको हम वर्ड में लिखेंगे तो वो असर्टिव सेंटेंस होगा। तो स्टेटमेंट क्या है, हमने पिछले वीडियो में देखा था डेफिनेशन ऑफ स्टेटमेंट। It is an assertive or declarative sentence which is either true or false, but not both simultaneously. एक तो assertive sentence true चाहिए, नहीं तो false, but not both simultaneously. देखो, first of all, it is the assertive sentence. And 5 + 4 कितने होते हैं? 9. दिया हुआ कितना है? 13. That means it is the false. So its truth value is yum. लिखो, सिर्फ देखो, इट इज एन एसर्टिव सेंटेंस विच इज फॉल्स बिकॉज 5 + 4 बिकम्स 9 एंड गिवन 13, सो इट इज द फॉल्स स्टेटमेंट। देयरफॉर ट्रूथ वैल्यू is equal to f. अगर false है मतलब उसकी truth value कितनी है? f है। Then see the next, close the door. See this sentence. Here this sentence start from the verb, so it is the imperative sentence. And we know that imperative sentence never be the statement in logic. So its solution is, it is an imperative sentence, therefore it is not a statement in logic. वो statement नहीं हो सकता, statement नहीं, इसका मतलब उसकी जो truth value है वो लिखने का काम नहीं। Then see the next, please get me breakfast. Here this sentence start from this please. Please word से start हुआ, इसका मतलब a request है। अगर request है तो वो statement नहीं है। It is a request. Therefore, it is not a statement in logic. It is not statement, therefore there is no need to write its truth value. Then see the next example, x square equal to x. अब यहाँ पे x की वैल्यू 1 डालेंगे तो क्या होगा? 1 square is equal to 1. That means for x equal to 1, the given sentence is true. 1 के अलावा दूसरी वैल्यू डालो। Suppose x equal to minus 1, minus 1 square, that is plus 1, is equal to, right side become minus 1, 1 is not equal to minus 1, 2 dalo, 2 square is equal to 2 hai kya, 4 is not equal to 2, that means this sentence is true for only one value of x and for remaining all other values it is false. That means this given sentence is true as well as false simultaneously. So such sentences are known as open sentences, and open sentences never be the statement in logic. So it is
and open sentence. Therefore, it is not a statement in logic. Statement nahi hai. Statement in logic. Then see the next one. Do you like mathematics? Here this sentence is terminated by question mark. That means it is the question. It is interrogative sentence, and we know that interrogative sentence never with the statement in logic. Dekho, it is an interrogative sentence. That means question. Interrogative sentence. Interrogative sentence. Therefore, it is not a statement in logic. वो स्टेटमेंट नहीं हो सकता. Then see the next. X square minus 6x minus 7 equal to 0. आगे देखो, when x equal to 7, अगर सिंपल है इक्वेशन रहता तो वो ओपन सेंटेंस बनता, स्टेटमेंट नहीं होता. लेकिन x की वैल्यू दी है तो x के वैल्यू के लिए एक तो दोनों साइड इक्वल आएंगे, नहीं तो नहीं आएंगे. That means for x equal to 7, this given sentence, given equation is either true or false. If the true रहेगा नहीं तो false. That means it is the statement. ये statement है. अब true है या false, इसकी truth value निकालना है. तो x की जगह left side में 7 डालो. देखो कितने होते हैं. 7 square 49. Then minus 6 into 7 minus 42 minus 7. Minus 42 minus 7 minus 49 plus 49 minus 49 equal to 0. That means left side become equal to right side. Therefore, the given statement is true. So, its truth value is capital T. It is an assertive sentence which is true. A true statement है. Therefore, it is a statement. Therefore, its truth value is capital T. A statement true है, इसलिए इसकी truth value क्या रहेगी? Capital T रहेगी. Okay. Then next, it rains heavily. देखो last वाला sentence है. It rains heavily. अब ये जो sentence है, किसी को अगर पूछा कि ये sentence true है या false है, तो क्या बताएंगे? जो अलग-अलग area है, उस area का अगर हम imagine करेंगे, तो कुछ जगह पे rain होगा या नहीं होगा? That means for some part the given sentence is true, for other part it may be false. जगह दी नहीं है, time दिया नहीं है, कब rain heavily चालू है ये भी मालूम नहीं. इसका मतलब ये open sentence है. This sentence is simultaneously true as well as false. So it is open sentence, and we know that open sentences are never with the statement in logic. Therefore, it is an open sentence. A open sentence है. Therefore, it is not a statement in logic. वो logic में statement नहीं हो सकता. So, this is about the question number 1. इसका आप screenshot ले सकते हैं. आगे वाला question हम लेने वाले हैं. We can text. Then, see the second question of same exercise. Question 2. Write the following compound statement symbolically. जो नीचे दिए हुए compound statement है, उसको हमको symbolic form में लिखना है. See the first. Nagpur is in Maharashtra and Chennai is in Tamil Nadu. Here there is and connective. That means it is the example of conjunction. पिछले वीडियो में हमने सिंबॉलिक फॉर्म देखा कंजंक्शन, डिसजंक्शन, निगेशन, कंडीशनल और बाय कंडीशनल का. वो सिंबॉलिक फॉर्म में लिखो.
जो फर्स्ट स्टेटमेंट है उसको पी कंसीडर करो, सेकंड को क्यू, और सिंबॉलिक फॉर्म में देखो. सो लेट सी डी सॉल्यूशन. पी स्टैंड्स फॉर पहला वाला स्टेटमेंट, नागपुर इज इन महाराष्ट्र. दिस इज द फर्स्ट स्टेटमेंट. देन क्यू स्टैंड्स फॉर, टेक द सेकंड स्टेटमेंट, चेन्नई is in Tamil Nadu. ये दोनों स्टेटमेंट एंड से ज्वाइन किए हुए हैं, इसका मतलब एक कंजंक्शन का एग्जांपल है. तो उसका सिंबल क्या है? कैरेट साइन, उल्टा भी वाला. देयरफॉर सिंबॉलिक फॉर्म इज, उसका सिंबॉलिक फॉर्म है P एंड Q. This P carries sign Q. That means P and Q. Okay. So this is the answer. Then see the next. Triangle is equilateral or isosceles. Let P stands for, take the first statement. Triangle is equilateral. ये पहला वाला statement है. Then take the second statement Q. ये सब्जेक्ट फिर से ले लो. ट्रायंगल इज एन आइसोसेलेस. ये दोनों और से ज्वाइन क्यों है, कनेक्टिव और है. दैट मींस इट इज द एग्जांपल ऑफ डिसजंक्शन. देयरफॉर सिंबॉलिक फॉर्म इज, कौन सा सिंबल यूज करते हैं हम और कनेक्टिव में? वी वाला सिंबल, P or Q. This is the answer. Then next, number 3. The angle is right angle if and only if it is of measure 90 degree. So here connective is if and only if wala connective hai. That means this compound statement is if by conditional. Uska type on sa hai? By conditional. Double arrow wala symbol hum use karte hai. Let P stands for, take first statement, the angle is a right angle. This is the value of P. Then take value of Q, second statement, it ki jagah angle hi dalo, subject angle le lo, the angle is of measure 90 degree. Therefore, symbolic form is, देखो इसका symbolic form, if and only if, by conditional का एक example है, तो double arrow वाला symbol use करो. P by conditional Q. This is the required symbolic form. Then, see the next example. Angle is neither acute nor obtuse. So let पहला statement ले लो. P stands for angle is acute. हम positive लेते हैं statement. Angle is acute. दूसरा लेते हैं same subject, that is angle is obtuse. अब ये जो दोनों स्टेटमेंट नेगेटिव है और एंड से ज्वाइन क्यों हो रहे हैं, क्योंकि दोनों कंडीशन ट्रू है. देयरफॉर सिंबॉलिक फॉर्म इज, ये जो दोनों स्टेटमेंट है दोनों का नेगेशन ले लो, बिकॉज बोथ दिस स्टेटमेंट्स आर नेगेटिव एंड ज्वाइन बाय एंड, क्योंकि दोनों कंडीशन ही ट्रू है. देयरफॉर सिंबॉलिक फॉर्म इज नेगेशन P and negation Q. So this is the required symbolic form. So in this way we can solve the remaining example also. A both easy topic hai. Then let us see the next question. In question number 3 of this same exercise 1.1, write the truth value of following. Jo compound statement diye hai uska truth value humko nikalna hai. 4 is odd or 1 is prime. Then see the procedure. First of all,
कंसिडर दी गिवन फर्स्ट स्टेटमेंट एज ए पी, सेकंड क्यू, उसको सिंबॉलिक फॉर्म में लिखो, बाद में दोनों की ट्रूथ वैल्यू डालो, और बाद में जो ट्रूथ टेबल मैंने आपको दिए थे फर्स्ट वीडियो में, तो वो फॉर्मूले एज ए फॉर्मूले यूज करो कि कंजंक्शन में क्या रहता है, डिसजंक्शन में क्या है, कंडीशनल में क्या है, तो वो जो फॉर्मूले है, वो जो ट्रूथ टेबल है, यहाँ भी अप्लाई करो। देन लेट पी स्टैंड्स फॉर 4 is on, then Q stands for 1 is prime. These two statements are joined by OR, that means it is the example of disjunction. Therefore, symbolic form is P or Q. This disjunction ka example hai, symbol hai V, P or Q. Then it is stands for. अब जो first वाला statement है उसकी truth value डालो, ये true है क्या false है, second वाला उसकी truth value डालो, और जो disjunction का table है उसका formula use करो. Then the first statement P 4 is odd. Here this given statement is false. Why? Because 4 is given actually, so it is false. Truth value is here. Or see the second statement, 1 is prime. 1 is not a prime number. Again, the second statement is also false. Then, in disjunction, we take yup, yup, yup. Remaining all others are T. Therefore, its truth value is yup. So, finally, we can write the answer. Truth value is equal to yup. So, this is the answer. Then similarly, see the next. 64 is a perfect square and यहाँ पे n connective है. 46 is a prime number. Let P stands for 64 is a perfect square. This is the value of P. Then Q stands for, take the second statement, 46 is a prime number. Then write down in symbolic form. Therefore, symbolic form is, here these two statements are joined by and, that means it is the example of conjunction. So conjunction ka symbol kaun sa hai? Caret sign. Ulta wala V. P and Q. Then write down the truth value of each and every statement. Dekho pehla wala statement, 64 is a perfect square. इसका स्क्वायर रूट निकलता है 8 का स्क्वायर 64 होता है, दैट मींस द फर्स्ट स्टेटमेंट इज ट्रू. एंड सी द सेकंड स्टेटमेंट, 46 इज अ प्राइम नंबर. देखो 46 के फैक्टर कौन-कौन से हैं, 2 है, 23 है, दैट मींस हियर दिस 46 इज नॉट ए प्राइम नंबर, एंड दिया क्या है, इट इज ए प्राइम नंबर, दैट मींस दिस सेकंड स्टेटमेंट इज फॉल्स. Then use the truth table for conjunction. In conjunction, we take TTT, remaining all others are Y. So TY become Y. So iski truth value dekho. Truth value is equal to Y. So this is the answer. Then see the third. 5 is a prime number and 7 divides 94. Let P stands for 5 is a prime number. This is the value of first statement P. Q stands for 7 divides 94. Write down in symbolic form. Symbolic form is, यहाँ पे and है, इसका मतलब एक conjunction का example है. Caret sign का symbol है P and Q. Then write down the truth value of each and every statement. 5 is a prime number. Here the first statement is true. And 7 divides 94. 94 को 7 से हम completely divide नहीं कर सकते. Therefore, the given statement is false. In and we take TTT and remaining all others are F. अगर एक भी F है तो यह रहेगा. Therefore, truth value of given compound statement is here. So, this is the answer.
Next, number 4. It is not true that 5 minus 3 is a real number. देखो यहाँ पे एक ही स्टेटमेंट है, here is only one statement, उसको हम P consider कर सकते हैं. Let P stands for 5 minus 3 is a real number. Therefore, its symbolic form is देखो सेंटेंस का है, इट इज नॉट ट्रू, ये ट्रू नहीं है, इसका मतलब निगेशन है. सो निगेशन ऑफ द वैल्यू ऑफ दिस पार्ट इज पी, निगेशन ऑफ पी, दिस इज द सिंबॉलिक फॉर्म. अब इसकी ट्रू वैल्यू डालो, इट इज स्टैंड्स फॉर निगेशन ऑफ, देखो ये जो स्टेटमेंट है ट्रू है क्या फॉल्स है, 5 माइनस 3 इज ए रियल नंबर. यहाँ पे जो इमेजिनरी यूनिट आ है इसका मतलब है एक्चुअली रियल नंबर है क्या, नहीं है, बिकॉज इट इज द कॉम्प्लेक्स नंबर, एक कॉम्प्लेक्स नंबर है, दैट मींस द गिवन स्टेटमेंट इज फॉल्स, वो रियल नंबर नहीं है, इट इज ए कॉम्प्लेक्स नंबर. देन यूज द ट्रूथ टेबल फॉर निगेशन, निगेशन में क्या लेते हैं हम, टी का यफ, यफ का टी, तो यफ का क्या बनेगा, टी बनेगा. देयरफॉर the truth value of given compound statement is capital T. So this is the answer. So in this way we can solve the remaining problems. जो बचे हुए हैं वो ऐसे इसी method से आप solve कर सकते हैं. अब इसका screenshot ले लो. Then let us see the next. See the fourth question of same exercise 1.1. देखो if the statements P, Q आर टू स्टेटमेंट, देखो P और Q दोनों की ट्रूथ वैल्यू दी है ट्रू, मतलब कैपिटल T, एंड R S आर फॉल्स स्टेटमेंट, R और S की ट्रूथ वैल्यू है यफ, दैट मींस फॉल्स स्टेटमेंट. देन डिटरमाइन द ट्रूथ वैल्यू ऑफ फॉलोइंग, जो फॉलोइंग लॉजिकल एक्सप्रेशन दिए हुए उसके हमको ट्रूथ वैल्यू निकालनी है. P की जगह T डालना है, Q की जगह T डालना है, R R और S की जगह यफ डालो. बाद में जो ट्रूथ टेबल मैंने पिछले वीडियो में दिए थे वो एज ए फॉर्मूले यूज करो और उसका आंसर निकालो. सीरीज फर्स्ट देखो, पहला वाला पी और इन ब्रैकेट क्यू एंड आर, यर पुट ट्रूथ वैल्यू ऑफ ऑल दिस स्टेटमेंट. देखो पी क्या है, ट्रू है, और क्यू क्या है, ट्रू है, एंड आर की ट्रूथ वैल्यू क्या है, वो फॉल्स स्टेटमेंट है, फॉल्स है, इसका मतलब यह है. Then first of all solve this bracket, this T as it is, or देखो conjunction है T and F, conjunction में क्या लेते हैं हम, T T T, remaining all others are F, इसका मतलब ये बनेगा F. Then use the truth table for disjunction T or F, और में हम लेते हैं F F F, remaining all others are T, इसका मतलब ये रहेगा T. Therefore truth value जो final answer है, truth value of given logical expression is T. So this is the answer. Then series second, उसका second ले लो. Series second, P conditional Q or R conditional S. Put here truth value of each and every statement. So it is stands for P की truth value है T, conditional Q Q T, और R की डालो या कंडीशनल यस की क्या रहेगी या. देन फर्स्ट ऑफ ऑल सॉल्व दिस ब्रैकेट्स, ब्रैकेट पहले सॉल्व करो. देखो टी कंडीशनल, टी कंडीशनल वाला ट्रुथ टेबल ले लो, कंडीशनल में क्या है, सेकंड वाला रो ध्यान में रखना है, टी एफ या रिमेनिंग ऑल अदर्स आर टी, इसका मतलब टी टी क्या रहेगा, टी ही रहेगा. और देखो या कंडीशनल या कंडीशनल में क्या है, टी एफ या रिमेनिंग ऑल अदर्स आर टी, इसका मतलब ये रहेगा टी. Then see the truth table of disjunction. Disjunction में क्या है? या भी या भी या remaining all others are T. इसका मतलब इसके truth value क्या रहेगी? T. T T in disjunction becomes T. Therefore truth value of given logical expression is capital T. So ये इसका answer है. Then देखो पहला लिया मैंने, दूसरा. Let us see the problem number 6. 6 वाला ले लो. We have negation P and in bracket negation Q and R
इस स्क्वायर ब्रैकेट कंप्लीटेड और Q एंड R और इन सेकंड ब्रैकेट P एंड R. सो फर्स्ट ऑफ ऑल पुट द ट्रुथ वैल्यूज ऑफ ईच एंड एवरी स्टेटमेंट. सबके ट्रुथ वैल्यू डालो, ब्रैकेट वैसे की वैसे रखो. नेगेशन ऑफ P की ट्रुथ वैल्यू है T एंड नेगेशन ऑफ Q की ट्रुथ वैल्यू T एंड R की क्या है या. ब्रैकेट कंप्लीट. और Q की ट्रुथ वैल्यू है T एंड R की या. और P की ट्रुथ वैल्यू T एंड R की क्या रहेगी या रहेगी. अब ये जो नेगेशन है, फर्स्ट ऑफ ऑल सॉल्व द नेगेशन. नेगेशन ले लो, बाद में ब्रैकेट सॉल्व करो. सो इट इज tan स्क्वायर. सिंपलीफाई करो इसको. देखो नेगेशन का ट्रुथ टेबल, नेगेशन में हम T का या लेते हैं, F का T लेते. सो नेगेशन ऑफ T दैट बिकम्स या एंड नेगेशन ऑफ T या एंड या. और अब ये जो दोनों ब्रैकेट है हम इधर सॉल्व कर सकते हैं. वी कैन सॉल्व दिस टू ब्रैकेट. देखो एंड है इसमें, दैट मींस कंजंक्शन है. तो कंजंक्शन में क्या लेते हैं हम टी टी टी, रिमेनिंग ऑल अदर्स आर या. एक भी एफ है तो एफ बनेगा. सो दिस बिकम या. और यहां पे भी क्या बनेगा, एफ ही बनेगा बिकॉज टी एंड या बिकम या. नेक्स्ट एक ब्रैकेट सॉल्व करो. सो वी हैव या एंड. देखो एंड का एग्जांपल है, एंड में क्या लेते हैं हम टी टी टी, रिमेनिंग ऑल अदर्स आर या. सो एफ एफ बनेगा या. और ये सॉल्व करो, या और या इस जंक्शन में हम या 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 लेते तो उसकी ट्रुथ वैल्यू रहेगी या. देन सॉल्व दिस ब्रैकेट. एंड में क्या है, या या क्या रहेगा, या भी रहेगा या और में या या या. देयरफॉर ट्रुथ वैल्यू इज इक्वल टू या. सो दिस इज द आंसर. Then see the next number 8. Negation of in bracket negation P and R or yes conditional negation Q. उसका by conditional है P and R के साथ. अब सबकी ट्रुथ वैल्यू डालो. So it stands for negation sign as it is. Negation of P की ट्रुथ वैल्यू है T एंड आर की है या. और इसकी ट्रुथ वैल्यू या. कंडीशनल नेगेशन ऑफ क्यू की है टी. ब्रैकेट कंप्लीटेड. देन बाय कंडीशनल पी की ट्रुथ टी एंड आर की क्या है या है. तो फर्स्ट ऑफ ऑल सॉल्व द नेगेशन. नेगेशन ले लो, बाद में ब्रैकेट सॉल्व करो वन बाय वन. सो नेगेशन ऑफ नेगेशन टी, टी का नेगेशन क्या रहेगा या एंड या. और या कंडीशनल अगेन नेगेशन टी बिकम्स या. बाय कंडीशनल इसको सॉल्व कर सकते हैं, एंड में क्या लेते हैं टी या फिर लेते हैं. देन इट स्टैंड्स फॉर नेगेशन ऑफ. सॉल्व दिस ब्रैकेट. या एंड या क्या रहेगा एंड में, या क्या या. और देखो कंडीशनल में क्या रहेगा, या क्या टी रहेगा बिकॉज इन कंडीशनल ओनली वी टेक टी अप या रिमेनिंग ऑल अदर्स आर टी. तो ए रहेगा टी. ओके दिस ब्रैकेट कंप्लीटेड हियर. बाय कंडीशनल दिस अप रिमेंस एज इज. सो नेगेशन ऑफ इसको सॉल्व करो. और में क्या लेते हैं हम, अप या रिमेनिंग ऑल अदर्स आर टी. तो अप टी बनेगा टी बाय कंडीशनल अप एज इज. Then take negation. Negation of T become या by conditional या. अब जो last वाला truth table है by conditional का वो use करो. By conditional में हम same value true लेते हैं और जो mixed value वो लेते हैं false. अगर या या these are the same value तो इसकी truth value रहेगी T. Therefore final answer is truth value of given logical expression is capital T. So this is the required answer. So in this way we can solve the remaining problems. इसके जो बचे हुए इसी method से आप solve कर सकते हैं. You can take screenshot. अब आगे वाला question लेते हैं. See the last question of same exercise 1.1, that is question number 5.
राइट द नेगेशंस ऑफ द फॉलोइंग, जो नीचे दिए हुए जो सेंटेंस है यानी स्टेटमेंट है उसका सिर्फ नेगेशन हमको लिखना है। देखो सिंपल रूल है, अगर जो स्टेटमेंट पॉजिटिव है तो उसका नेगेशन नेगेटिव स्टेटमेंट रहेगा, अगर नेगेटिव है तो उसका नेगेशन पॉजिटिव रहेगा, अगर स्टेटमेंट में नॉट है ऑलरेडी तो उसको निकालो और नॉट नहीं है तो नॉट डालो। देखो तिरुपति इज इन आंध्र प्रदेश, इसका नेगेशन क्या रहेगा, ये जो अफर्मेटिव स्टेटमेंट है उसको नेगेटिव करो, ये जो इज है उसके आगे सिर्फ नॉट डालो, सो आंसर इज तिरुपति इज नॉट इन रिमेनिंग पार्ट एज इट इज, डोंट चेंज द रिमेनिंग पार्ट, इन आंध्र प्रदेश, सो दिस इज द आंसर, यहां पे हमने नॉट डाला। नेक्स्ट, 3 इज नॉट अ रूट ऑफ द इक्वेशन x square plus 3x minus 18 equal to 0। अब ये जो स्टेटमेंट है यहां पे ऑलरेडी नॉट है तो उसका अगर नेगेशन करना है तो ये जो नॉट है उसको निकालो, उसको रिमूव करो और बचा हुआ जो स्टेटमेंट है वो एज इट इज लिखो। सो नेगेशन ऑफ गिवन स्टेटमेंट इज 3 इज अ रूट ऑफ द इक्वेशन x square plus 3x minus 18 equal to 0, don't change this equation, remaining part remains as it is. Then third one is root 2 is a rational number, it is the affirmative statement, convert it into negative, ye jo is hai uske aage not dalo, so its negation is root 2 is not a rational number। देखो बिल्कुल इजी है, बहुत ही सिंपल है। नेक्स्ट नंबर 4, पॉलीगॉन ए बी सी डी ई इज अ पेंटागॉन। देखो अफर्मेटिव स्टेटमेंट इंडिकेटिव करो, इज जो वर्ड है इज इसके आगे सिर्फ नॉट डालो, सो इट्स नेगेशन इज पॉलीगॉन ए बी सी डी ई इज द लास्ट, 7 प्लस 3 ग्रेटर देन 5, इसका हमको नेगेशन लेना है, उसका नेगेशन रहेगा हमको दो मेथड से हम ले सकते हैं। देखो फर्स्ट 7 प्लस 3 ग्रेटर देन मतलब ग्रेटर देन नहीं है, नॉट ग्रेटर देन 5, और सीधी सेकंड मेथड 7 प्लस 3 एक ग्रेटर देन है मतलब लेस देन और इक्वल टू, उसका अपोजिट क्या ले सकते हैं हम, लेस देन और इक्वल टू, सो 7 प्लस 3 इज लेस देन और इक्वल टू 5, वो दोनों भी चलता है, ग्रेटर देन नहीं है मतलब एक तो लेस देन होगा नहीं तो इक्वल टू होगा, सो इन दिस वे वी कैन सॉल्व द क्वेश्चन नंबर 5। बहुत ही सिंपल क्वेश्चन था ये, आपको सीईटी में एमसीक्यू आ सकता है, कॉम्पिटेटिव एग्जाम में आ सकते हैं, सिंपल सिंपल ये स्टेटमेंट है। निगेशन में ध्यान में रखो, अगर अफर्मेटिव स्टेटमेंट है तो वो नेगेटिव करो और ऑलरेडी नेगेटिव है तो उसको अफर्मेटिव में कन्वर्ट करो, सेंटेंस में यानी स्टेटमेंट में अगर नॉट है तो उसको निकालो, नॉट नहीं है तो नॉट डालो। ओके, तो यहाँ पे जो एक्सरसाइज है 1.1 यहाँ पे खत्म हो गई, पूरे के पूरे हमने प्रॉब्लम लिए, पूरे क्वेश्चन लिए, जो बचे हुए हैं जो सिंपल सिंपल बचे हुए आप घर पे यानी आप खुद ही कर सकते हैं एज ए होमवर्क। तो देखो अगर आपको ये जो वीडियो है पसंद आया तो कृपया इसको लाइक कीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए, अगर चैनल पे नए हो तो सब्सक्राइब कीजिए ताकि आपको जो नए वाले वीडियो उसका नोटिफिकेशन मिल सके, आगे बहुत सी वीडियो आने वाले हैं, पूरा सिलेबस हम लेने वाले हैं, सो कृपया सब्सक्राइब कीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा लाइक फॉरवर्ड कीजिए, शेयर कीजिए। ओके, जो बचा हुआ जो पोर्शन है रिमेनिंग पोर्शन वी विल डिस्कस इन द नेक्स्ट।